हे गाइस, मेरा भाई नवीन, आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi 12C के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्व, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड सुनाई नहीं देता, आपको साउंड शो नहीं करता, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ से आप देखिए, पहले तो आप यहाँ से वॉल्यूम को एडजस्ट कर दीजिएगा, मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड गाइस यहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो आप अपने फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा दीजिएगा, क्योंकि क्या होता है कि आप जब भी अपने फ़ोन को साइलेंट मोड पर रखेंगे तो आपको किसी भी चीज़ का नोटिफिकेशन वगैरह आएगा तो उसके साथ आपको साउंड शो नहीं होगा। तो इस स्टेप से आप देखिए, साइलेंट मोड को आप हटा दीजिएगा अपने फ़ोन में। अगर आपके फ़ोन में साइलेंट मोड ऑन होगा तो इस स्टेप से आप यह सेटिंग्स कर दीजिएगा, तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।